warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين محترم سامعین حضرات اس اللہ رب العالمین کی نعمتیں بنی آدم پہ انسانوں پہ خصوصاً بے شمار ہیں. اگر ہم اللہ کی نعمتوں کو شمار کریں تو ممکن نہیں ہم ٹیکنالوجی میں جہاں مرضی پہنچیں. تو وہ زمین اور آسمان کا مالک اتنی نعمتیں کرنے کے باوجود کسی نعمت کا اس اللہ نے احسان نہیں جتلا کہ انسانوں تم مجھے چھوڑ کر غیروں کی عبادت کرتے ہو, میرے ساتھ غیروں کو شریک ٹھہراتے ہو, میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت میں غیروں کو شریک ٹھہراتے ہو, جو میرا اور میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کی شان کا تقاضا ہے وہ تم ادا نہیں کرتے. تو اللہ نے ہم سے نہ تو وہ نعمتیں واپس چھین لی اور نہ ہمارے اوپر اپنی نعمتوں کا احسان جتلا, بلکہ اللہ رب العالمین کے علم میں تھا کہ یہ انسان دنیا پہ جا کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو پڑھیں گے لیکن میری عبادت بھی تمہارا قبول نہیں کریں گے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بھی اسی طرح نہیں کریں. سب کچھ ہونے کے باوجود اللہ نے نہ تو کوئی نعمت واپس چھینی اور نہ کسی نعمت کا احسان جتلایا کہ میں نے تمہارے اوپر یہ نعمت دی. ہاں ایک نعمت ضرور ہے, ایک نعمت ضرور ہے کہ جس کا احسان وہ اللہ رب العالمین جتلا رہے ہیں. وہ نعمت کون سی ہے؟ محترم بھائیو, افسوس کے ساتھ کہنا پڑے گا کہ آج ہم نے اس نعمت کی قدر قیمت نہیں کی اور جو مقصد تھا اس نعمت کا اس مقصد کو ہم نہ محترم بھائیو نہ ہم سیکھ سکے اور نہ اپنی زندگیوں کو اس مقصد کے لیے ہم کھپا سکیں. وہ نعمت کون سی ہے کہ جو اتنی نعمتیں کرنے والا ہے اور صرف ایک نعمت کا انتخاب کر کے احسان جتلا رہا. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ
اِذْ بَعْتَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُوْ عَلِيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِن قَبْلُ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. کہا مومنوں میں نے ایک نعمت کا احسان کرانے لگا ہوں, اور وہ نعمت کیا ہے؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی قسم اس دنیا میں اس سے بڑھ کر کوئی دوسری نعمت نہیں ہو سکتی. یہ ہمارا عقیدہ ہے. آپ لوگ سنتے ہوں گے بڑی اپنی ویسے بازاروں میں کہ ہمارے نام لے کر وہ ساری کے فتوے لگائے جاتے ہیں, برا بلا کہا جاتا ہے. ہمارا عقیدہ ہے اس رسول حسی کے بارے میں کہ ان سے بڑھ کر جو ہے زمین کے اوپر کوئی نعمت نہیں ہو سکتی. لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ جہاں پہ اللہ رب العالمین نے اس نعمت کا ذکر کیا ہے, ساتھ ہی اس نعمت کے تقاضے بھی بیان کر دیے. لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ, البتہ کہا کہ اللہ رب العالمین نے احسان کیا مومنوں پر. کیا احسان ہے مومنوں پر؟ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ, جب انہی میں سے رسول کو بھیجا. اللہ کی قسم اگر ہم قرآن کو غور سے پڑھ لینا, ہمارے جو عقیدے خراب ہیں خود بخود حل ہو جائیں گے, جو بازاروں میں نکلے ہوئے ہیں اور غیر صراط مستقیم پہ چل رہے ہیں ان کے سامنے یہی آیت ہی کافی ہے. رسول من انفسہم, ہم نے مومنوں پہ احسان کیا اور انہی میں سے ایک رسول کو مبعوث کیا. تو مومن کون ہے؟ انسان ہے. تو اللہ رب العالمین نے انسانوں میں سے اپنے رسول کو منتخب کیا ہے, کوئی دوسری مخلوق نہیں. تو بہرحال اس رسول کے آنے کا مقصد کیا ہے؟ اس نعمت کا مقصد کیا ہے؟ کس لیے اللہ نے مومنوں پر وہ نعمت کی ہے؟ اسی نعمت کا اسی آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے. یتلو علیہم آیاتہ, وہ نعمت جب اس دنیا میں آئے گی تو انسانوں کے اوپر اس قرآن مجید کی تلاوت کرے گی. وہ یزکیہم, اور ان کا تزکیہ نفس کرے گی. ویعلمہم الکتاب والحکمہ, قرآن و سنت کی تعلیم دے گی. وان کانوا من قبل فی ضلال مبین, اس نعمت کے آنے سے پہلے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبعوث ہونے سے پہلے یہ لوگ واضح گمراہیوں میں تھے, مکہ کے مشرک. تو محترم بھائیو, اللہ رب العالمین نے اپنی اس نعمت کا ذکر کیا ہے اور ساتھ مقصد بھی بیان کیا ہے کہ وہ نعمت آئے گی لوگوں کو شرک و بدعات کے ظلمات سے, اندھیروں سے نکال کر عقیدہ توحید کی دعوت دے گی, قرآن اور سنت کی تعلیم لوگوں کو دے گی. محترم بھائیو, شیخ عبد الرحمن ناصر السعدی رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں, اصل النعم اکبر نعم بل اصلها, اللہ کی نعمتیں تو بے شمار ہیں لیکن سب سے بڑی نعمت اس آیت میں ذکر ہوئی ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بلکہ یہ نعمتوں کی اصل ہے, بنیاد ہے. اگر انسان کے پاس سب کچھ ہو, ایک غیر مسلم کو لے لیجیے, دنیا کی ہر چیز اس کے پاس ہو, لیکن اگر یہ قرآن اور حدیث نہیں, دین اسلام نہیں, ایمان نہیں, اس کی نعمت اس کے لیے بوال جان ہے, قیامت کے دن ان سے سوال ہوگا. اور صاحب التفسیر المیسر کیا لکھتے ہیں؟ صاحب کی شرح کے اندر فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آنے کا مقصد کیا ہے؟ یطہرہم من الشرک والاخلاق الفاسدۃ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگوں کو شرک و بدعات کے اندھیروں سے نکالیں اور ان کو برے اخلاق سے نکال کر عمدہ اخلاق کی دعوت دیں.
भाई ये है मकसद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में आने का, शिर्क व बिदअत से बचाना और अच्छे अखलाक की दावत देना। और आज हमारे यहां क्या हो रहा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तो ये है, बल्कि इब्न कसीर रहमहुल्लाह लगन काबलकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, अल्बत्ता तहकीक तुम्हारे लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी बेहतरीन उसवा हसना है। इस आयत की तफसीर के अंदर इब्न कसीर रहमहुल्लाह फरमाते हैं हाज़िहिल उसवतुल हसना, ये उसवा हसना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होना, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफ़आल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारना, ये है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमारे लिए उसवा हसना। और आज हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत में खुशी मना रहे हैं और सारी कुरानियां आपके सामने हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तो यह आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शवाल तिरमिज़ी में इमाम तिरमिज़ी हदीस नकल फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाजार में जाकर शोरगुल करने वाले नहीं थे, बाजार में निकलकर बुलंद आवाज के साथ बातें करने वाले नहीं थे। और हम इसके रसूल में, मोहम्मद रसूल में क्या कर रहे हैं, और इससे बढ़कर चोरी की बिजली का इस्तेमाल करो, क्या यही मोहब्बत रसूल है? वल्लाह हम आपकी मोहब्बत में शक नहीं करते, आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत से, और हमारा अकीदा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना आईन ईमान है। जो इंसान जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत नहीं करता, ऐसा इंसान कामिल ईमान वाला क्या मोमिन हो ही नहीं सकते। लेकिन क्या ये तरीकाकार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है? भाइयों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत पे खुशी मनाना, पर इस बात पे तो इत्तेफाक कर ले, आप ही किताबों में लिखा हुआ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबी अव्वल में नहीं मुहर्रम में और इसी तरह सफर में पैदा हुए। तीन कौल है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महीने की वलादत के हवाले से, उठाई कुल्लत तआले मुहर्रम सफर और रबी अव्वल, तीन महीनों के बारे में कहा जाता है कि इन तीन महीनों में से किसी एक महीने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। ठीक, हम मान लेते हैं रबी अव्वल में पैदा हुए, फिर इस रबी अव्वल के में भी इख्तलाफ, बात कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो तारीख को पैदा हुए, बात कहते हैं कि नौ तारीख को पैदा हुए, और बात कहते हैं बारह और इस तरह सोलह का भी कौल है। तो रबी अव्वल के एक महीने में चार पांच कौल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तारीख को पैदा हुए। जब इतना बड़ा इख्तलाफ वलादत के हवाले से और मसीह की बात है, वो सारे के सारे लोग मुसलमान इस बात पे मुत्तफिक हैं कि 12 तारीख 12 रबीउल अव्वल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का दिन है। पैदाइश में इख्तलाफ है, महीनों का भी दिनों का भी, लेकिन वफात का हम पे इत्तेफाक है। आज के दिन 12 रबीउल अव्वल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से कूच फरमा गए हैं, और ऐसा दिन हम खुशी मना रहे हैं। सैयदा फातिमा फरमाती है कि उस दिन मदीना के अंदर अंधेरे छा गए थे, वो उमर जो मजबूत आशा बार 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 में कहता अल्लाह के रसूल मुझे इजाजत दीजिए, ये मुनाफिक हो गया है, इसकी गर्दन को डाल। लेकिन जब पता चला कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा गए, कह रहे हैं जिसने ये अल्फाज कहे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से चले गए हैं, उमर की तलवार उसके गर्दन को सितान से जुदा कर देगी। इतनी बड़ी मुसीबत सहाबा के नाम, ये तो अल्लाह ने फरमाया हजरत अबू बकर सदीक ने जो बहर थे वापसी आते हैं, सहाबा के नाम को मस्जिद नबी में जमा किया और एक अजीम खुतबा दिया, फरमाया मैं कहा या उनको मोहम्मद फैन मोहम्मद कलमात, हालात देख के उमर अपने आप से बहर हो चुके हैं, कहा जो उनमें से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता है ना उसका माबूद फौत हो गया, और जो अल्लाह की इबादत करता है उसका माबूद फौत होने वाला नहीं, हमेशा हमेशा जिंदा रहने वाला। अकीदा क्या था?
आती है और हम खुशियां मना रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत क्या है, हमारे मोहम्मद के दावे क्या है, और मेरा अकीदा यह है पूरी वे जमीन के मुसलमान मिल जाए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के दावे करें, सिर्फ एक सहाबी की मोहब्बत के बराबर नहीं हो सकता, एक अदना सहाबी की मोहब्बत के बराबर हम मुकाबला नहीं कर सकते। तो फिर अबू बकर सदीक, उमर फारूक, उस्मान व अली, वो असलम वसलम, वो बदर वाले, वो उहद वाले, वो हिजरत वाले, वो हिजरत हफ्सा वाले, वो हुनैन वाले, वो फतह मक्का वाले, उन सब का मुकाबला किस तरह किया जा सकता है। जाइए तारीख की किसी किताब में, हदीस से दूर की बात है, तारीख की किसी किताब में ऐसे क्या हो किसी एक सहाबी ने वो 9 रबीउल अव्वल हो, वो 12 रबीउल अव्वल हो, वो मुहर्रम का महीना हो, वो सफर का महीना हो, जिसका भी ताल्लुक जिस दिन के साथ क्यों ना हो, किसी एक सहाबी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत में खुशी मनाई हो, किस एक सहाबी ने उस सहाबा के नाम छोड़े ताबईन, तबा ताबईन, मुहद्दिसीन, मुहद्दिसीन से तुम्हें इख्तिलाफ है अपने फुकहा इमामों से ले जाओ, इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह से दिखा दो, अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह से दिखा दो, जब हकीकत यह है और दूर क्या जाना है, फिकह की किताबें उठा लो, हदाया हो, वो बनते कदूरी हो, वो उसूल शाजी हो, उसूल की किताबें हो, फिकह की किताबें हो, किसी किताब के अंदर ईद मिलादुन नबी का जिक्र मिल जाए हम भी तैयार हैं। हाँ, ईद उल अज़हा का जरूर जिक्र मिलेगा, ईद उल फितर का जरूर जिक्र मिलेगा, क्योंकि शरीयत ने दी है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। ईद उल फितर कब पढ़नी है, कैसे पढ़नी है, कितनी रद्दे होंगी, कितनी उसमें तकबीरें होंगी, ईद उल अज़हा कब पढ़नी है, यह तरीका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है, हदीस की किताबों में है, तारीख की किताबों में है, फिकह की किताबों में है, उन्हीं की किताबों में है, हमारी किताबों में है, लेकिन मोहतरम भाई ईद मिलाद अगर सुन्नत में होती, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित होती, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम ने सहाबा किया होता, तो कहीं ना कहीं जरूर कुछ जिक्र होता उन्हीं की किताबों में। अच्छा जी, एक इबादत करनी है तो उस इबादत के लिए दलील का होना जरूरी है, इबादत जो भी करे ना उससे दलील का मुतालबा किया जाता है कि आप एक नेकी का काम कर रहे हो, इसकी दलील क्या है, ये उसूल है, दामता है, कायदा है, कुलिया है दीन इस्लाम। जिस तरह अदालतों में भी होता है कि कोई किसी पे इल्जाम लगाए तो उसके पास दलील होना लाजमी है कि तेरा कत्ल हो गया है या तेरी चोरी हो गई है, तू कह रहा है फला बंदा कातिल है, फला बंदा ने ये चोरी की है, तो तेरे पास दलील क्या है। तो इसी तरह हम नमाज पढ़े, नमाज में कोई भी सुन्नत हो, वाजिब हो, फर्द हो, रुकन हो, या जो भी इबादत हो, जो इंसान वो इबादत कर रहा है उससे दलील का मुतालबा किया जाता है, भाई आप ये इबादत कर रहे हैं ना, इसकी दलील क्या है आपके पास। अगर हम उनसे सवाल करें जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के इजहार आपके सुन्नत तरीके से हर कर क्या रहे हैं, मोहब्बत कैसे होनी चाहिए, हम भी मोहब्बत के इजहार करते हैं, कैसे मोहब्बत होनी चाहिए, आपकी आमद की हमें भी मोहब्बत, अगर आप ना आते तो हम भी शिर्क और बिदअत के ज़ुलमात और अंधेरे में हमेशा हमेशा रहते। लेकिन क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके पीर के दिन का रोजा क्यों रखते हैं, जुमेरात और सोमवार के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजे रखा करते थे हफ्ते में 2 दिन। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्तफ़सार किया, अल्लाह के रसूल ये आप 2 दिन का रोजा क्यों रखते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पीर का दिन वो दिन है, यौम वुलिदतु फीही, इस पीर के दिन मैं पैदा हुआ था।
हम इनकार नहीं कर सकते। आप थोड़ा सा पीर के दिन पैदा हुए और पीर के दिन पैदा होने की वजह से आप थोड़ा सा क्या कर रहे हैं, रोजा रख रहे हैं। और हदीस में क्या है, जिस दिन ईद हो उस दिन रोजा नहीं, जिस दिन ईद हो उस दिन रोजा नहीं, और जिस दिन रोजा हो उस दिन ईद नहीं। एक मतलब एक सहाबी बैत से आते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने फलां इलाके में देखते हुए चांद नजर आ गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे सारे सहाबा किराम को हुक्म दे दिया रोजा तोड़ दो। शाम नहीं हुई, जिस वक्त इतला मिली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोजा तोड़ दो, कल हमने ईद मना ली। जिस दिन ईद हो उसे रोजा नहीं, जिस दिन रोजा हो उसे ईद नहीं। और हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तारीख में तो इख्तलाफ है, लेकिन दिन में इत्तेफाक है कि आप सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं पीर के दिन पैदा हुआ हूं। मोहतरम भाइयों, मोहब्बत मोहब्बत का अगर इजहार करना है तो पीर के दिन रोजा रख के करो। और अगर हम उनसे सवाल करें कि तुम्हारे पास दलील क्या है जिस दलील की बुनियाद पे तुम ये सब कुछ कर रहे हो, तो जवाब क्या मिलता है, जी वो सौफिया लौंडी थी जो अबू लहब की लौंडी थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, उस लौंडी ने आकर अबू लहब को इत्तला दी कि आपके भाई के घर बेटा पैदा हुआ है, तो अबू लहब ने खुशी में आकर अपनी एक उंगली के साथ इशारा किया जाओ तुम आजाद। फिर बाद में जब अबू लहब इस दुनिया से चला जाता है, ख्वाब में किसी देखने वाले ने देखा अबू लहब को, ये उन लोगों की दलील है, ख्वाब में देखने वाले ने देखा और पूछा क्या हाल है, कहते हैं कि मैं पूरे का पूरा जहन्नम में जल रहा हूं, सड़ रहा हूं, स्वयं मेरी वो उंगली, एक उंगली कि जिसके जरिए मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आजाद किया था, ऐसा था सौफिया को आजाद किया था, उसने मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत की खुशखबरी सुनाई थी, तो उस उंगली के इशारा करना वो मुझे जहन्नम से बचा रहा है, बाकी मेरा पूरे का पूरा जिस्म जहन्नम में जल रहा है। ये दलील किन के हैं, जो लोग सुन्नत से हटकर ये तरीकाकार अपनाते हैं अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं, ये उनकी दलील है अबू लहब की। अच्छा, कभी आप उनको कहिए, कुरान में अबू लहब का भी जिक्र है, पूरी एक सूरतुल लहब है, कभी वो अपनी मगरिब की नमाज हो, वो इशा की नमाज हो, वो फजर की नमाज हो, उस नमाज में सूरतुल लहब का जिक्र तो करेगा, अपनी नमाजों में सूरत तो क्यों नहीं पढ़ते, सूरत लहब अबू लहब के नाम पे उसकी कुनियत पे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी एक सूरत तो नाजिल किया है, क्यों नहीं सूरत को पढ़ते, पढ़े ना पढ़े अपनी जगह पे। तो जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमा दे अबू लहब तब्बत यदा अबी लहब व तब, तुम्हारी बात माने या अल्लाह के अल्लाह रब्बुल आलमीन की बात माने, अल्लाह ने फरमाते अबू लहब बर्बाद हो गया, उसके दोनों हाथ टूट गए, आसमान के मालिक कहता है उसके दोनों हाथ बर्बाद हो गए, और तुम एक ख्वाब बयान कर रहे हो कि उसको एक उंगली की सोन मिल रहा है, और ख्वाब के लिए इस्लाम में कोई दलील नहीं है। हाँ, अंबिया के ख्वाब सच्चे ख्वाब होते हैं, इस तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ख्वाब आया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कई मरतबा ख्वाब आया, बाकी दीन इस्लाम के वही से पहले हजरत खदीजा कुबरा फरमाती हैं या सैयद आयशा फरमाती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब आया करते थे, आप सुबह उठते देखते किस तरह ख्वाब देखा है, इसी तरह उस सामने सुबह सारे के सारे मंजर उसी तरह। तो किसी आम इंसान का ख्वाब दीन का हिस्सा या दीन नहीं बन सकता, दलील नहीं बन सकता, और इन लोगों का पूरे का पूरा दीन इन ख्वाबों के ऊपर, फलां बुजुर्ग ने अपने ख्वाब में ये देखा, फलां पीर ने अपने ख्वाब में ये देखा,
अच्छा जी, तुम्हारे एक ख्वाब की वजह से हम कुरान मजीद की एक सूरत को छोड़ दें, तरक कर दें, सहाबा के नाम पसंद नहीं आई थी। आज से हमारे पेट की गरज सब कुछ करने वालों को समझा दें, ताबईन मुफस्सिरीन को, मुहद्दिसीन को, फुकहा इलाम को वो ख्वाब की समझ ना आई, हमें समझा दें। और वो ख्वाब है भी ज़ईफ मौज़ू, और ख्वाब देखने वाला कौन था उसके बाद नहीं पता, नहीं मुसलमान है काफिर नाम तो भी लगते। तो मोहतरम भाई, जब हकीकत हमारी दलील किए हो और वो बुला, मैंने भाई अपने जवाब ऐसे कहा था कि मैं थोड़ी सी सीरत भी बयान करूंगा, लेकिन जब पता चला टाइम बिल्कुल थोड़ा है तो फिर उसके बाद इसी एक मौजू को मैंने बयान किया। वो अबू लहब कि जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दावत को लोगों के सामने रखा, इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से इमाम बुखारी का फरमाते हैं वान के अशीरता तलाका भी, जब ये आयत नाज़िल होती है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह सफा पहाड़ी पर तशरीफ ले जाते हैं और फरमाया अय्युहन नास, ऐ लोगों मेरी बात सुनो। लोग जमा हो जाते हैं, या अपनी फुला या अपनी फुला, लोग जमा हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दावत को रखा, या अय्युहन नास कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू तमलिकुल अरब वल अजम, लोगों ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो फला पा जाओगे और दुनिया दुनिया में भी हुक्मरानी मिल जाएगी और क़यामत के दिन जहन्नम के आग से भी बच जाओगे। जी मुहाज़रत करने वाला कौन था जिसका नाम लेकर हम कहते हैं कि मिलाद उनसे साबित है? मुखालफत करने वाला वही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा है अबू लहब है, तब बन लगा या मुहम्मद, उसका क्या कहता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे हाथ टूट से, कौन कह रहा है? अबू लहब कह रहा है। कौन कह रहा है? जो आज के मुसलमान की दलील है, कौन कह रहा है? वो गुस्सा ही करने वाला अबू लहब कह रहा है तेरे हाथ टूट जाए, क्या इसीलिए तूने हमें जमा किया है 360 को छोड़कर सिर्फ एक ही मान रहे? आसमान से फौरन वही आ जाती है, तब तक यदा मोहम्मद रसूलुल्लाह को बद्दुआ देने वाले, उसके हाथ तोड़ने वाले, तेरे हाथ तबाह बर्बाद हो गए, सिर्फ तू ही नहीं तेरी बीवी जो अपने सर पे लकड़ी उठाई हुई है उसी हाल में मर गई। मोहतरम भाई, ये है मिलादुन नबी की शरीह हसीनत, जिसका जिक्र ना कुरान में, जिसका जिक्र ना हदीस मुस्तफा में, जिसके अमल ना सहाबा किराम का, ना ताबईन का, ना तबा ताबईन का, ना मुहद्दिसीन का, ना फुकहा का, और ना हदीस की किताबों में और ना फिका की किताबों में। जारी करने वाले कौन है? रफ़ी शिया, जो इस्लाम के दुश्मन, कुरान के दुश्मन और हदीस मुस्तफा के दुश्मन, सहाबा किराम के दुश्मन। और फिर हमारे कमजोर ईमान वालों ने और राफियों से ये बिदत ले ली और इस पे अमल करना शुरू कर दिया। तो मोहतरम भाई, इंशाल्लाह इतवार को हमारा मगरब की नमाज के बाद दरस होता है, तो बस इंशाल्लाह इसी मौजू की बात करनी है कि एक नेकी उतनी देर तक अल्लाह रब्बुल आलमीन के हम काबिल कबूल नहीं होती जब तक वो सुन्नत तरीके के मुताबिक ना हो। वो ईद मिलाद क्यों ना हो या वो इससे हद तक दी गई इबादत क्यों ना हो, अगर वो नबी सरदार साहब के सुन्नत तरीके के मुताबिक ना होगी वो कबूल नहीं होगी। तो भाइयों से दिमाग से गुजारिश है कि आप इतवार को तशरीफ लेकर आए, मगरिब की नमाज के बाद 20-25 मिनट का दरस होता है जो कि अल्हम्दुलिल्लाह 2-3